हेलो एवरीवन, वेलकम टू आवर यूट्यूब चैनल पर रुजा जंक्शन। दोस्तों, अब तक हम जो वीडियो बना रहे थे उसमें हम माइक का यूज नहीं कर रहे थे, हमारे पास माइक नहीं था। तो आज हमारे पास माइक आ चुका है। हमने अमेजोन से एक माइक ऑर्डर किया था और ये बोया M1 का माइक मैंने ऑर्डर किया था, तो वो आज डिलीवर हो चुका है। और इसमें कनेक्टर है। मेरे पास जैसे वन प्लस का फ़ोन है, तो वन प्लस फ़ोन में 3.5 mm का जैक नहीं रहता है, तो हम टाइप C टू 3.5 mm जैक का कनेक्टर मंगा लिया है। तो हम खोल के आपको दिखाते हैं कि इसमें क्या है और आपको रिव्यू भी बताएंगे कि कैसा चल रहा है, कैसा इसका एक्सपीरियंस रहा है मेरा, तो बताएंगे आपको। बने रहिए वीडियो में। तो हम पैकेट को ओपन करते हैं, देखते हैं। देखिए तो इतना सारा भरा हुआ है। और देखिए ये रहा मेरा माइक और ये पेपर है, ठीक है। ये देखिए ये माइक है, ये तो हम इसको भी ओपन कर लेते हैं। ये देखिए इसमें कुछ नहीं है, खाली है। साइड करते हैं इसको भी साइड कर लेते हैं। और ये देखिए कुछ पेपर है, ये बोया M1 का। देखिए ये लोगो है इसमें, देखिए बोया का। इसको भी साइड कर लेते हैं, इसको भी। इसमें देखते हैं, देखिए ये माइक है मेरा। और ये कुछ इसमें है, ये तो फालतू है। तो देखिए इसमें कुछ चीज़ें हैं इसमें, ताकि हम इसको भी ओपन कर लेते हैं। इसमें देखते हैं, इसमें ये बिल है, साइन कर लेते हैं। इसमें कुछ नहीं है, ये आ गया मेरे पास 3.5 mm का जैक कनेक्टर। देखिए ये है, ये मेरे फ़ोन में लगेगा। मेरे फ़ोन में ये जो इसमें ये होता है ना, ये इसमें ये नहीं लगता है, ठीक। 3. तो इसको हम यहाँ ऐसे लगाएंगे, ठीक। और अपने वन प्लस के फ़ोन में लगा कर इसमें वीडियो बनाएंगे। तो अब बने रहिए, अभी आपको दिखाएंगे कि इसका साउंड कैसा है। ठीक है, बंद करो। दोस्तों, हम अपने बोया M1 का जो माइक मंगाए थे उसको हमने अच्छी तरह से सेटअप कर लिया है। उसमें बैटरी वगैरह जो भी लगाना था लगा लिए हैं। और जो कनेक्टर था मेरा से टाइप C से 3.5 mm का, तो उस जैक से अपने फ़ोन में कनेक्ट कर लिए हैं। और देखिए हम उसी में बोल रहे हैं, ये माइक इसी में बोल रहे हैं, आप लोग आवाज़ को सुन सकते हैं। तो अब देख लीजिए, इसी तरह का इसका साउंड क्वालिटी है। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।